हेलो गाइस, आज हम खेलेंगे विद अपना भाई, मतलब मिस्टर जैन भाई के साथ। तो भाई सबसे पहले हम ऑर्गन किया हुआ तो ओनली डेजर्ट है। ये भाई थोड़ा लैग कर दिए, रुक थोड़ा लैग कर दिए, रुक जा। चलो भाई देखेंगे इसको भी अभी। यार ऑल कंस तो अब मैं ले नहीं पाऊंगा यार। भाई ये क्या था? चलो अबे यार ग्लू दे सकते हो भाई, ग्लू दे दो ग्लू। तो अब इसको देखेंगे हम लोग, बहुत तेज रफ्तार से भागते हुए जाएंगे अपन की ग्लू लेने। यार एक तो भाई ने, यार भाई आपने उस वक्त गलत काम किया बहुत। हाँ भाई ग्लू दो, ग्लू फेंको, ग्लू 50 रुपये नहीं थे ताकि मैं ग्लू ले। चलो भाई स्टार्ट। हेड दिया गया है भाई को। अच्छा भाई स्काइलर नहीं है, पहले बताने का था ना। अब यार इतना गंदा दिया है इसको यार। ये गंद हो गया अपन से बड़ा वाला। यार अभी देख लेंगे यार, इतना भी नहीं होता। MP बटे ले, M1 ई लो भाई, ए लो। चलो भाई निकल लेते हैं अभी। अब अपन उनके भाई को बताएंगे कि अपन की गेम प्ले क्या। भाई रुक अभी मत मारियो, मेरा थोड़ा नेट वो चल रहा है, देखता हूँ नेट। भाई सही चल रहा है ना, ग्लू लग गई है। ये देखिए मारा मुझे, पहले क्यों नहीं मारा? इसको हेड तो लगा था। चलो कोई गल नहीं, हम लोग अपनी ये ले लेते हैं। भाई ऑनली एमएट तो भी करें, डबल नहीं। अबे यार अपना भाई अपनी आवाज़ भी नहीं बोलता, नहीं बोलोगे? चल भाई सही है। हमारी आवाज़ थोड़ी बच्चों जैसी और वो भी थोड़ा मतलब। ओ भाई यार भाई अभी इसको डैमेज दिया है। अब तो भाई अपन के बाहर बार 2 मिनट भाई आप रुको, मैं थोड़ा अपना सेटिंग वाइटिंग कर लूँ। चलो भाई आप मारो। अबे है चलो भाई आपको हम देखेंगे। बहुत गंदा भाई, दोनों गंदे एक बार आवाज बोलते आपका रियल नेम भी रिवील हो जाएगा। तो क्या करूं मैं? भाई कुछ करो यार। क्या बोलूं? भाई यार आपकी थोड़ी गेम प्ले दिखाओ यार। यार अभी तो भाई अपन के भाई की आपने आवाज़ सुन ली। उसका YouTube चैनल नहीं है भाई, बना ले, क्या हो जाएगा YouTube चैनल के। अभी तो हेल्थ फुल करके First blood. इमोट का बदला सही है। इमोट शॉट मारेंगे, सही है गाइस, वो भी डबल एमएस लेके।
आप इसको देख लेंगे, डबल एमिट टू बी इमोट शॉट। सही है गाइस, अब आप खुद देखना, इतना गंदा वाला इमोट शॉट दूंगा इसको। बीच में एकदम खुले में जाके फुल इमोट मारूंगा। कौन सा मारूँ? हाँ, ये वाला, डॉगी वाला मारूंगा। भाई अपन को देख लेंगे। हाँ गाइस, ये सही मौका है। अबे नहीं लगा भाई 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 भाई, ये लगता है निकाल देगा। First blood. भाई आपको हेड तो नहीं लगा, लेकिन फिर भी मार डाला। चलो भाई डबल एमिट टू भी कर दो, डबल एमिट टू ओनली यार। फिर चलो यार, अपन का MP40 वाला जलवा आ जाएगा क्या? नहीं नहीं चलो भाई, ले ली मैंने, का पैसे ज़ाया हो जाएंगे। अब मेरे को ये डर है कि रिकॉर्डिंग ऑफ ना हो जाए, क्योंकि मैंने मैप वाली जगह पे रख के बैठा हूँ ना, तो भाई अब एक शॉट देंगे, अभी शॉट देने वाले हैं हम लोग। भाई वो शॉट First blood. उससे क्यों नहीं मरा यार? ये चीज मैंने देखी यार, वो शॉट हो गया था ना, क्या था? फिर से मैं शॉट मारूं यार, उस वक्त हैक नहीं लगा ना, बात हो गया। चलो यार, नहीं यार, फिर से बॉडी लग जाएगी, ऐसे ना हमको ही कत्ल करते। और गाइस मैंने अपने बकरे नहीं बनाया, उसकी पिक्चर आपको दिखा दूंगा। सही है, और गोल लिए थे, गोल अच्छे थे, बहुत बड़ा मार लिया। First blood. उस वक्त मारने का था नहीं। तो आप देख लेंगे। आप गाइस अब 2 मिनट, तो अब तो भाई बहुत गंद हो गया है, बहुत। और गाइस मेरे को अबे अबे मैंने ग्लू यार First blood. AWM लेके आए। मेरे को क्या पता ये AWM वाला नूबड़ा आ जाएगा, नूबड़ा यार। और गाइस अब भाई इसको अपना थॉमसन या MP5 वाला, हाँ MP5 वाला जलवा दिखा देंगे। आप बोलोगे ये वाली ग्लू क्यों कैप की है? दूसरी वाली करेंगे इस रूम के बाद, और इस रूम के बाद होगा ओनली पुश। सही है भाई यार, भाई का अपना सिस्टर आता नहीं है। तो कभी थॉमसन का जलवा दिखा देते हैं। बहुत गंदा डैमेज है, मजा बहुत गंदा डैमेज है भाई, आप लाल हो गए पता नहीं। इसको तो अपन देखेंगे, बाकी अपन के हाथ में है। First blood. हम मार देंगे, ये मैं पहले ही बताता हूँ। आप गाइस देंगे
प्रॉब्लम का हेडशॉट। सही है गाइस, हेडशॉट देने के लिए शुरू होते ही ख़त्म कर देंगे गाइस। सही है, अब गाइस आपको समझ आ गया हो गया, शुरू होते ही ख़त्म मतलब जैसे ये खोलेगा ना उधर ही मैं इसको ख़त्म कर दूँगा। ये किधर है, किधर? अबे भाई भाई क्या कर रहे हैं? भाई मैंने तो First blood. मैं बोल रही हूँ। अब भाई दिखाएंगे अपनी असल गेमप्ले। चलो भाई दिखाना, मैं भी दिखाता हूँ अभी। और भाई इस भाई का चैनल बनाने को बोलो, आप इसको बोलो और मेरे को भी सपोर्ट करने का है। ऐसा नहीं मेरे को ना सपोर्ट करो और मैं बेचारा ऐसे बैठा। भाई अपनी असली गेम प्ले दिखानी है। सही है, मैं भी दिखाता हूँ। हाँ भाई अपनी असली गेम प्ले दिखानी है अभी। और भाई अबे यार मैं भूल गया कि ये MS भाई First blood. गाइस अभी देखते हैं 2 मिनट, गन वन ले लूँगा मैं अभी अपन को, और फिर मैं 1 मिनट आता हूँ। आप इधर ही रुकिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। तो अब भाई ये क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, अपनी असल गेम प्ले दिखाने लगे और बहुत बंद हो चुका है। भाई दूसरे यूट्यूबर है ना इंडिया वाले, और यहाँ पे भी भाई इतनी गंदी वो, हाँ इतने बड़े बड़े शॉट। अबे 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 ये क्या हुआ यार, जॉयस्टिक खुल गई। ओए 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 भाई भाई भाई, ओए भाई ये क्या किया, ये तो बड़ा ही बंद हो गया गाइस। गाइस अब ये किस जगह में देखूंगा इसको भाई को देखूंगी। First blood. मैं सोच रहा हूँ ये वीडियो अभी एंड करती। वैसे भी रूम अनलिमिटेड है, अगली वीडियो में मैं आपको दिखा दूंगा कि क्या होता है। अब गाइस अब हम जूम करेंगे लेफ्ट। अब हम दिखाएंगे भाई अपना पिस्ता भाई है, पिस्ते भाई से आप बात करो। भाई आ जाओ पिस्ता भाई, आ जाओ पिस्ते भाई से रूम लगाएंगे। हाँ भाई आपने लेफ्ट तो नहीं कर दी? हाँ रूम भाई बुला, और पिस्ते को भी बुलाओ, पिस्ता। हाँ पिस्ते को बुलाओ। नहीं यार आप ही बात बताऊं गाइस, मैं यहाँ तक वीडियो एंड कर देता। 2 मिनट भाई, पिस्ते भाई को बुलाओ, पिस्ते भाई को। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ यहीं तक वीडियो एंड करता हूँ। हाँ भाई कर देता हूँ। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लाइक शेयर सब्सक्राइब, बाय बाय।